ए दादा नुकु कुड़ी को कथा रे तीस आलम भरसा नुकु जुदी जहां तिसम कुली को से बेबी आमरेन की जहां बॉयफ्रेंड मेना को तो नुकु तीस रहा बाको लया जे इनी बॉयफ्रेंड मेनाया मेनते उनी लयाय बांगा बेबी इनरिन मिटंग बॉयफ्रेंड बानु को आई एम सिंगल और मिद दिन आम अचानक एम बुझो न्यामा जे जहां आम डेली सेता गुड मॉर्निंग एम मेताय कना साला लाहा खुना के उनी एटा हॉट गुड नाइट को मेताय कना सो आई हेट गर्ल